हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए डेल्फी का ईसीएम है। ये हंटर 350 में आता है। इसमें प्रॉब्लम आती है O2 सेंसर की, इंजेक्टर की और फ्यूल पंप की। इसमें एक दिक्कत आ रही है फ्यूल पंप से रिलेटेड, तो इसे हमने रिपेयर कर दिया है। फ्यूल पंप पे करंट नहीं आ रहा था, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। देख सकते हैं आप, खुला हुआ है साइड से, बॉन्ड लगा के वापस पैक भी कर दिया है। अगर किसी भाई को रिपेयर करवाना हो ये ईसीएम, तो वो हमसे कांटेक्ट कर सकता है।